अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मलिक फराज और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं मुल्तान सुल्तान बर्ड्स। आज हम आए फ्लाइंग बर्ड शॉप आमिर भाई के पास। आइए इनसे मिलते हैं और इनसे बर्ड्स का रेट लेते हैं। व्यूवर्स हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करें। व्यूवर्स हमारे 70% लोग ऐसे हैं जो हमारी वीडियो देखते तो लाज़मीन है और सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। ये सन कनौर का पेयर, ब्रीडिंग पेयर 110% ब्रीड की गारंटी के साथ 2017 डीएनए पेपर, ये आपको मिलेगा 90,000 रुपये का फ़ाइनल रेट, फ़ाइनल 90,000 रुपये का। ये वाइट रिंग नेक 1 साल के पट्टे डीएनए पेपर के साथ, ये आपको मिलेगा 55,000 रुपये का जोड़ा फ़ाइनल। मेरे पास 5 जोड़े पड़े हुए हैं, आपको 55,000 रुपये का एक जोड़ा मिलेगा। माशाल्लाह नेल टेल फ्लाइंग सब ओके, लेंथ भी बहुत अच्छी। ये भी पट्टे हैं 1 साल के, डीएनए पेपर होए हुए हैं इनके, नर मादा डीएनए पेपर के साथ 55,000 रुपये का जोड़ा मिलेगा आपको। माशाल्लाह नेल टेल फ्लाइंग सबके ओके, 55,000 रुपये का जोड़ा। वाइट रिंग नेक का पेयर, बड़ा पेयर लगा हुआ, ये आपको मिलेगा 65,000 रुपये का पेयर। माशाल्लाह खूबसूरत पेयर, नेल टेल फ्लाइंग सब ओके। ग्रे का मेल, बिल्लू की फीमेल, ये पेयर लगा हुआ ब्रीडर पेयर, इसकी वीडियो भी है 3 बच्चों के साथ। यह आपको पेयर मिलेगा 75,000। ये वाइट का पेयर, वाइट रिंग नेक का पेयर, बड़ा पेयर, ये आपको मिलेगा 65,000 रुपये का, 65,000 रुपये का पेयर मिलेगा आपको। ये पाइनएप्पल कनौर की फ़ीमेल, ग्रीन चिक कनौर का मेल है। डीएनए पेपर, 2 डीएनए पेपर के साथ, ब्रीड की गारंटी के साथ, 110% ब्रीडर पेयर है ये आपको मिलेगा 32,000 रुपये का। माशाल्लाह खूबसूरत पेयर, नेल टेल फ्लाइंग सब ओके। पहाड़ी का पेयर, बड़ा पेयर लगा हुआ पेयर, माशाल्लाह खूबसूरत, ये आपको मिलेगा 65,000 रुपये का पेयर, नेल टेल फ्लाइंग सब ओके। 2 साल की मादी आपको मिलेगी 30,000 रुपये की, बड़ी मादा है 2 साल। पहाड़ी का पेयर, बड़ा पेयर, ये आपको मिलेगा 50,000 रुपये का। मेल का एक मेल नहीं है, ये आपको 50,000 रुपये का पेयर मिलेगा। काठे का पेयर, ब्रीडर पेयर, ये भी आपको मिलेगा 10,000 रुपये का पेयर। माशाल्लाह खूबसूरत पेयर, 10,000 रुपये का एक पेयर मिलेगा आपको। ये भी काठे का पेयर, ब्रीडर पेयर, ये भी आपको मिलेगा 10,000 रुपये का। माशाल्लाह खूबसूरत पेयर, ये भी काठे का पेयर, 10,000 रुपये का। माशाल्लाह खूबसूरत पेयर, नेल टेल फ्लाइंग सबके ओके। मेरे पास 12 पेयर पड़े हुए हैं, फार्म का माल है। ये ब्रीडर जोड़े थे, मैंने सब लेकर आया हूँ। यह आपको मिल जाएगा 10,000 रुपये का जोड़ा। ये काठे का ब्रीडर पेयर गारंटी शुदा, ये आपको मिलेगा 10,000 रुपये का। मेरे पास मैक्सिमम 10 पेयर पड़े हुए हैं, 10 से 12। यह आपको 10,000 का एक पेयर मिलेगा, फार्म का माल है। ये भी काठे का पेयर 10,000 रुपये का, ब्रीड की गारंटी के साथ मिलेगा 10,000 रुपये का जोड़ा, ब्रीडर जोड़े। माशाल्लाह खूबसूरत, फार्म का माल, गारंटी से 10,000 रुपये का जोड़ा। काठे का पेयर आपको मिलेगा 10,000 रुपये का। माशाल्लाह खूबसूरत, नेल टेल फ्लाइंग सबके ओके। ये आपको 10,000 रुपये का पेयर, ब्रीडर पेयर का पेयर 10,000 रुपये का। ब्रीडर जोड़ा 2 जोड़े हैं, इसमें निशान लगे हुए हैं। ये आपको 10,000 रुपये का एक जोड़ा मिलेगा। कोकटल, ग्रे कोकटल, ये जोड़ा आपको मिलेगा पट्ठों का 3,000 रुपये का जोड़ा, 1,500 रुपये का एक पीस मिलेगा। येलो फिशर है, येलो फिशर आपको मिलेगा 3,000 रुपये का जोड़ा, 1,500 रुपये का एक पीस। बिल्लू का पेयर है, वो आपको मिलेगा 4,000 रुपये का। ईच फेस लवबर्ड का पेयर, वो आपको मिलेगा 3,000 रुपये का। और जो पाइड में है, लवबर्ड पाइड येलो कलर में, वो आपको मिलेगा 3,500 रुपये का जोड़ा। लवबर्ड आपको 3,000 रुपये का जोड़ा मिलेगा। ब्लैक मूव का एक पेयर पड़ा हुआ, वो आपको मिलेगा 3,500 रुपये का पेयर। डबल फ्लावर आपको मिलेगा 4,000 रुपये का जोड़ा। सिंगल फ्लावर आपको 2,000 रुपये का जोड़ा। सिंपल बजरी 600 का जोड़ा। क्रस्टेड 1,200 रुपये का जोड़ा। वाइट स्पैंगल बजरी मिक्स है, ये आपको मिलेगा 600 रुपये का जोड़ा, 300 रुपये का एक पीस। ये क्रस्टेड है, ये 1,200 रुपये का जोड़ा मिलेगा आपको। होगोरोमो सिंगल फ्लावर 1,000 रुपये का पीस, 2,000 का जोड़ा। ये भी आपको 1,200 रुपये का जोड़ा मिलेगा, अंडर साइज़ में 600 रुपये का एक पीस मिलेगा आपको। ये क्रस्टेड है, फैलो क्रस्टेड, सिंपल क्रस्टेड रेड आइज में, ये आपको मिलेगा 2,000 रुपये का जोड़ा, 1,000 रुपये का एक पीस मिलेगा। ये बैग फ्रिल है, ये भी आपको मिलेगा 2,000 रुपये का जोड़ा, 1,000 रुपये का एक पीस।
ये एग्जीबिशन है, ये एग्जीबिशन आपको मिलेगा 5,000 रुपये का जोड़ा, 2,500 रुपये का एक पीस मिलेगा आपको। ये भी एग्जीबिशन 5,000 रुपये का जोड़ा, 2,500 रुपये का एक पीस। ये एक अंडर साइज़ किंग साइज़ में है, ये भी आपको मिलेगा 2,000 रुपये का जोड़ा, 1,000 रुपये का एक पीस मिलेगा। ये बजरी है, ये भी बजरी आपको मिलेगा। क्रस्टेड भी है इसमें, क्रस्टेड 1,200 का जोड़ा, बजरी 600 रुपये का जोड़ा। ये हैं होगोरोमो, डबल फ्लावर में भी हैं, इसमें सिंगल फ्लावर भी हैं, सिंपल बजरी भी है। ये आपको मिलेगा 2,500 रुपये का जोड़ा, चोटीदार पोमोज वाले। ये आपको मिलेगा 2,500 रुपये का एक जोड़ा, वाइट लक्कों का। चोटीदार पोमोज वाले ये आपको मिलेगा 2,500 रुपये का जोड़ा लक्कों का। ये भी लक्के वाइट कलर में 2,500 का जोड़ा, चोटीदार पोमोज वाले 2,500 रुपये का एक जोड़ा। आता और बैंटम का नर है गोल्डन में, ये आपको मिलेगा 4,500 रुपये का जोड़ा। एस्ट्रोलॉग ये मेरे पास 10 पेयर पड़े हुए हैं, आपको एक पेयर दूँगा 3,500 रुपये का। माशाल्लाह खूबसूरत पेयर, लगे हुए पेयर, बड़े पेयर, 10 पेयर पड़े। ये 10 पेयर पड़े हुए हैं मेरे पास, ये आपको मिलेगा 3,500 रुपये का जोड़ा। 10 पेयर 3,500 रुपये का जोड़ा। एस्ट्रोलॉग खुमरे, डव भी कहते हैं इसको, ये आपको मिलेगा 1,000 रुपये का जोड़ा, रेड एज में वाइट कलर में। ये भी वाइट खुमरे डव का पेयर है, लगा हुआ पेयर, अंडे दिए हुए मादी ने। ये पेयर आपको मिलेगा 1,500 रुपये का ब्रीडर जोड़ा। मेल पड़ा पंच फेस में, ये आपको मिलेगा 6,000 रुपये का मेल पड़ा, टोकिंग वाला 5। कैबरा फिंच का बड़ा मेल है, फीमेल पट्टी है, ये आपको पेयर मिलेगा 1,500 रुपये का, 1,500 रुपये का। मेरा नाम है मोहम्मद आमिर, फ्लाइंग बर्ड शॉप, खानवा रोड, रशीदाबाद, नज़दीक अली हॉस्पिटल मेरी शॉप है। मेरा नाम है मोहम्मद आमिर और मेरा मोबाइल नंबर है 0309 9500 190। अमार भाई का नंबर है 0306 21 48 145। भाइयों से ये गुजारिश करूँगा कि हम आपकी कॉल अटेंड नहीं भी कर सकते तो आप हमें व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज करें, व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज का आपको ज़रूर जवाब दूँगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह डिलीवरी जो है, डिलीवरी पूरे पाकिस्तान में कोई मुश्किल नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह जा रही है। कहीं पे भी आप मंगवा सकते हैं, कोई चीज़ आपको मिल जाएगी, कोई मुश्किल नहीं है।